पाणीपाग नहीं बड़ खबर कि डिप्रेसन रूप नहीं पारे लघुचाप आज राज्य में प्रबल वर्षा देखा मिल काली राज्य में वर्षार परिमाण बढ़ा सहित 27 तारिख पर्यंत राज्य में अति प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र जारी कर बड़ सूचना। तेज पाणीपाग केन्द्र एवं आसी पहुंची आउ एक बड़ सूचना कि यही सब जिले में हो पारे अति प्रबल वर्षा सहित क्यों जिला को दि जाए येलो वार्निंग आउ क्यों जिला को दि जाए ऑरेंज वार्निंग निश्चय जारी रखु। एसहित आपण मान अंचल में एत पर्यंत पागरे परिवर्तन होती कि नहीं वर्षा केते परिमाण रही आमको निश्चय कमेंट माध्यम जन दिंतु। सहित वीडियो भल लगे लाइक करने सहित चैनल को सब्सक्राइब करने जमा भी भूलु नहीं। यही पाणीपागर ताजा अपडेट सर्वप्रथम पाइबा। तेज आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी कला 9टी जिला को ऑरेंज वार्निंग सहित 6टी जिला को येलो वार्निंग एवं आसी पहुंची। तेज जाणी रखु क्यों से जिला गुड़िक रही सहित बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप बलटी डिप्रेसन रूप नहीं पारे प्रभाव में राज्य में देखा मिल अधिकरू अधिक वर्षा जहाँकि 27 तारिख पर्यंत राज्य में हवापाई जाऊँगी प्रबल वर्षा। तेज आसंता 24 घंटा मध्य राज्य में क्यों सब जिला को दि जाए ऑरेंज वार्निंग और क्यों सब जिला को दि जाए येलो वार्निंग निश्चय जारी रखु। से जिला मध्य रही भद्रक बालेश्वर जाजपुर जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा कटक मयूरभंज केन्दुझर और ढेंकानाल जिले में अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग विभाग। ऑरेंज वार्निंग जारी कर जिला मध्य 9टी जिला रही 9टी जिले में आसंता 24 घंटा मध्य हो पारे प्रबल अति प्रबल वर्षा। एसहित 6टी जिला को दि जाए येलो वार्निंग। तेज से जिला मानक मध्यम धरणर वर्षा सहित किछि स्थान में प्रबल वर्षा देखा मिल। तेज से 6टी जिला मध्य रही अनुगुल देवगढ़ सुंदरगढ़ पुरी कंधमाल और बौद्ध जिले में प्रबल वर्षा देखा मिल। यही सब जिला को पाणीपाग केन्द्र तरफ येलो वार्निंग जारी कर तेज आपण अंचल में एत पर्यंत वर्षा होती कि नहीं निश्चय कमेंट माध्यम जन दिंतु। यही सब जिले में रही है सहित यही सब जिले में अति प्रबल वर्षा को नहीं समस्त जिलापाल मानक सतर्क कर एसआरसी स्थिति उपर नजर रखा निर्देश देते। एसहित यही समय मध्य 40 ରୁ 50 किलोमीटर प्रति घंटा हिसाब से पवन बहबार संभावना रही समुद्र मध्य को कहीं भी मत्स्यजीवी मानक न जावाई बारण कर तेज संभाव्य वर्षा को दृष्टि रखी आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा संभावना रही सहरांचल और ग्रामांचल जिला मानक जलबंदी और बन्या परिस्थिति उपर सतर्क नजर रखा सहित यार मुकाबिला दिगरे आवश्यक कार्यानुष्ठान ग्रहण करने स्वतंत्र रिलीफ कमिशन प्रदीप कुमार जेना निर्देश देते समस्त जिलापाल मानक।